ड्रिंकर्स के बाद आज हमारे फार्म पर चल रही है फीडर्स यानी दाने के बर्तनों की गहरी सफाई। क्योंकि अगले बैच को सुरक्षित रखना है तो कोई रिस्क नहीं ले सकते। फीडर के कोनों में फंसे पुराने दाने में बहुत जल्दी फंगस लग जाता है जो नए चूजों में माइकोटॉक्सिकोसिस जैसी घातक बीमारी फैला सकता है। इसलिए आज हम इन्हें अच्छी तरह धो रहे हैं। धोने के बाद इन सभी फीडर्स को कड़क धूप में सुखाया जाएगा ताकि बचे हुए बैक्टीरिया और नमी पूरी तरह खत्म हो जाए और बर्तन नए जैसे चमक उठें। एक एक बर्तन को चमकाने की यह मेहनत नए चूजों को बम्पर वजन देगी। आगे का पूरा प्रोसेस देखने के लिए अभी फॉलो करें।